दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अमरूद के पत्ते चबाने के कई फायदे हैं? जैसे कि पाचन में सुधार, डायबिटीज़ को नियंत्रित करना और वजन कम करने में मदद करना। ये पत्ते शरीर को कई तरह से स्वस्थ रखने में भी मदद करते हैं क्योंकि इन पत्तों में एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी और अन्य पोषक तत्व होते हैं। एक और ख़ास बात यह है कि अमरूद के पत्ते चबाने से मुंह में मौजूद बैक्टीरिया कम होते हैं, जिससे सांस की दुर्गंध कम होती है और दांतों का स्वास्थ्य बेहतर होता है। अगर आपको मेरी ये एडवाइस पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।